नहीं खराब क्या कलरिंग है मजान तो बनाई रखना मैं ले ले मैं अब सोशल मीडिया के साल ना तल्ला के थोड़ा नहीं तैयार है कल्चर पंजाब का रेडियो करता कल्चर पंजाब के ओनर पंजाब थोड़ा करते वगैरह तो नहीं ऐसा था ओल्ड टेक्नोलॉजी माने कार माने फिर डीजल खाला ठीक कितना है चलाया हाँ भाई नहीं मैं चलाऊंगी आज मानना चलाया बोलता मैं बोलना लग जाएगी चलाया नहीं इन्हों किसे घास लाया घास चलाया किसे लीड थोड़ी तरह है लीड तरह चाहिए हां जनाब पे काम तौर पर घास चलाया खबर हां तो नहीं चलाया क्या चलाया गाल नहीं बोल नहीं नहीं गाल किधर ले ऐसे किसे चलाया ना चिकन मारना नहीं नहीं किसे काक छेड़े देखा तेरा ऐसा सारा डीजल है उधर आ गया किसी दिन शरारत की थी ये बाहर जे की तो ले पड़े चलाया ही कोई और बस किसे छेड़या है ये हो सकता डीजल से बांध की हां आ तो डीजल से बांध की तो सारा घास अलग नहीं डीजल से बांध की कोई नहीं और ये घास से बांध घास स्टार्ट ही कोई नहीं कीता घास कीता इतना और बांध खला पाम पे जिंदे खलोस से चला गया है घूमने तक पाम पे और लाया तेल क्यों नहीं हम हां तो तेल है कोई है तेल है सब कुछ है यार फिर छोड़े सबर करो जी कौन है नहीं हो सकता
दवाइयां ना बारी खुली हुई है अच्छा ने घुमावनी उठा दे भाई तो नहीं खा सकते पाए लगता ही डीजल कोई नहीं खा गा सकना पाए पता कमाल वाली गल है तेरा ही काम मां तो नहीं पाया सारा काम ही तेरा मां पाया खैर पिछली बार स्टार्ट क्या कीता तो डीजल तो भाई का के बांध का वाग भी अन चेक करने दे गा सारा ही तो सी भाई गा सा पास खराब दी सारी शरारत मेहरबान करें शाबाश तो कीता सारा काम ना शेर वाह भाई वाह माया मैं पिछली बार ही गा से बाहर खला रहे अल्लाह दी कसम मैं नहीं की शरारत नहीं दे मैं की अबू जी मैं सिर्फ सफाई करके बांध करके भाग होनी से तो चला वो नहीं उन्हें स्टार्ट नहीं होना बंद करो कर दिए मैं ना भी पता नहीं की रोला पाया होता है 1 मिनट जी स्टार्ट होने लग जाने नहीं लिया जी पर्चा गो ये कुत्ती चोर ना लिखा ली और क्या दिया दिया बिल्कुल ये गाले असद नाम गया तो उसे आजादी थी तो करवाया सारा काम मैं कल लगेड़ा ला लेना काशिफ दो बार पा अल्लाह खैर अल्लाह तो सलाम दे जान दे चेक थोड़ा और चेक यार इससे नहीं चल रहा जवान भाई एक बंदा गेड़ा लवायो तू ना लावे तो चलो दे जा किधर सजी बखत यार मेरा रो बैठा दिता नहीं ये तो स्टार्ट हो जाता है कल्ला बंदा केड़ा लेंदा हूं कल्ला ए हुन ही कल्ला लग जांदा कोरोना चलो तो कल्ला लांदे सा गेड़ा ही नहीं लगता ये की करे